समाज में अगर सबसे ज़्यादा इज्जत होती है तो उसी व्यक्ति की होती है जिसने उसको हासिल किया है। बाकी लोगों को तो उनके नाम से जाना जाता है, अच्छा फलाने का भाई है, फलाने का बेटा है, फलाने का पिता है, या जो भी है। अभी जो है आपके नाम के आगे जो टाइटल लग रहा है वो आपके पिता की देन है। जैसे आदित्य रंजन है, आदित्य कुशवाहा है, मान लीजिए कुशवाहा मेरे पिता की देन है। और अगर हमने कमा लिया, हम इंजीनियर बन गए तो इंजीनियर आदित्य रंजन, डॉक्टर बन गए डॉक्टर आदित्य रंजन, आईएएस बन गए आईएएस आदित्य रंजन, तो वो मेरी कमाई होगी। तो पिता की कमाई से अपने कमाई तक बदलते बदलते वक्त लगेगा, लेकिन अगर वो ट्रांजिशन लेकर आ गए तो मेरे भाई आप जिंदगी में एक बहुत बड़ा मौका है।